आप इतने बड़े हो गए हो फिर भी बच्चों की तरह पैंट की छोड़ी दिखाकर चल रहे हो। आप इतने समझदार हो गए हो फिर भी आप ढोड़ी दिखाकर चल रहे हो। अबे मैं दिल्ली से हूँ, हाथ डाल के दिल निकाल लूंगा। अबे मैं लंदन से हूँ, हाथ डाल के। पहले लोग अच्छे थे जो पत्तों पे खाना खाते थे, लेकिन औरतों के दुश्मनों ने बर्तन बना दिया। चोरी चोरी तेरा बाबू, बाप रे, बोलो ना बाबू क्या हुआ? ये कर दो ना किस। लड़की बात उड़ागा तू, इसी लड़की के लिए हाथ रुक पाएगा मेरा तू। सलामत हो तुम? हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तेरी बहन की